Professor Madhu Kishwar, founder and managing trustee of Manushi, to add her comments. Rajiv ji, वैसे तो मुझे आपको thank you करना चाहिए कि आप अपने book launches में मुझे शामिल कर रहे हैं और अपने इस सारे effort का एक हिस्सा बना रहे हैं. परंतु ये किताब जो मुझे पढ़ाई और विशेष कांचा लैया का चैप्टर, आई टेल यू खून खोलता है. एनी टाइम आई हियर हिम स्पीक इवन ऑन टीवी चैनल्स, आई लिटरली माय स्किन ब्रेक्स इनटू अ रैश. इट इज एब्सोल्युटली वन ऑफ द मोस्ट पेनफुल एक्सपीरियंसेस टू रीड हिम एंड देन ऑफ कोर्स टू टेक हिम सीरियसली इनफ टू कम एंड critique him before an audience. While most of what you've said and written about Kanchalaya, I agree with, but I have a slight problem with the manner in which you have dealt with Kanchalaya so respectfully, so reverentially. Mujhe hairat hoti hai ki ye koi academic kitab to hai nahi. ये हेट ट्रैक्ट है, प्लेन एंड सिंपल हेट ट्रैक्ट. देर इज नो अदर वर्ड फॉर इट एंड वन ऑफ द मोस्ट लोली लेवल ऑफ हेट ट्रैक्ट्स. एंड लुक एट हाउ यू इंट्रोड्यूस हिम सो रेवरेंशियली. प्लीज चेंज इट इन द नेक्स्ट एडिशन. कांचा इलैया शेपर्ड इज अ नोटेड इंडियन राइटर, एकेडमिशियन एंड अ सेल्फ डिस्क्राइब्ड शूद्र इंटेलेक्चुअल. द ऑथर ऑफ इन्फ्लुएंशियल बुक्स लाइक, वो तो माना इन्फ्लुएंशियल हैं किताबें, आई एम नॉट अ हिंदू, पोस्ट हिंदू इंडिया एट्सेट्रा. ही इज कंसिडर्ड एन इम्पोर्टेंट इंडियन सोशल थिंकर एंड इज रेफर्ड टू एज द गुड शेपर्ड. एंड देन ही वाज प्रोफेसर, ये तो चलो वो था, हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी था, सेंटर फॉर सोशल एक्सक्लूजन एंड इंक्लूसिव पॉलिसी एट मौलाना आजाद नेशनल यूनिवर्सिटी. दीज आर फैक्ट्स यू कांट एस्केप, बट दे पॉइंट टू द ट्रेजेडी ऑफ इंडियन एजुकेशन. ऐसा व्यक्ति जिसको मैं चपरासी की नौकरी न दूँ, और वो डायरेक्टर बन जाते हैं, प्रोफेसर हैं और दुनिया भर में भाषण देते रहते हैं. करंटली ही प्रोवाइड्स लीडरशिप एंड गाइडेंस टू एन ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड तेलंगाना मास एंड सोशल ऑर्गेनाइजेशन, एन अलायंस ऑफ दलित मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट सोशल जस्टिस एंड एक्टिविज्म ग्रुप्स. सोशल जस्टिस शब्द इस आदमी के साथ जोड़ना. In academic circles, he is regarded as a preeminent social scientist, following a long and illustrious line of dissenters and critics of the Hindu social order, and a key player in the fight against violent Hindutva assertion. Now, I know that you don't really have this in your heart. I know that your blood must have boiled, and you must have choked writing these sentences for him, because later on, you explain what he really is. But I'm saying, anybody who reads these adjectives will say, serious banda to hai. Jo Rajiv ji ke dwara edited kitab mein usko eminent academic ye wo kaha gaya hai. Now if you, I'm sure Rajiv knows it better than me, and he's dealt with this lowly creature even in his book Breaking India, first volume that he wrote many years ago. He's actually a shameless sepoy, a paid hireling of the conversion mafia in India. That's it. There's no better description I can find for him. These may sound like harsh words, but his books and articles deserve much harsher treatment. If he had a government worth its name and a credible judiciary, he would have been locked up in jail for the rest of his life. And the mildest treatment would have been to lock him up in a psychiatric ward forever. But honestly, that he's roaming free and being treated as an academic whose work we have to discuss is, I think, one of the greatest tragedies of India today, and it speaks poorly of all of us. For me, it was really a torture to read him again. Let us also be clear, he calls himself a Shudra intellectual and he claims to write on behalf of certain jatis, but his hate tracts, whether in the form of books or articles, are nothing more than venomous outpourings of a Christian missionary speaking
on behalf of the most malicious sects of Christianity emanating from America. Even within Christianity, there are groups like the Catholic Church, thoda Jesuits, thoda tehzeeb se bolte hain, is aadmi ko tehzeeb bhi nahi hai baat karne ki. To isliye mujhe nahi lagta ki mujhe uske liye zara bhi sankoch karna chahiye harsh shabd istemal karne ke liye. He's also very maleducated, shameless, jo aapne kuch quotes dikhai, and you know, a propagandist for the church who doesn't feel one bit embarrassed about lying brazenly about every single aspect of his own life and the society around him. Rarely have people lied about their own life in the manner in which he does, and I'll explain why. I have had long innings with him, and I know him from the days when he was recruited freshly by the church. This is around the Mandal Commission days, when a whole agitation broke out in India against reservations. And if any strong argument exists, in my view, to banish all reservations, it would be a man like him getting into academia. Wo khud manta hai ki agar OBC reservation nahi hoti to usko naukri nahi milni thi lecturer ki bhi, aur nahi hi milni chahiye thi. As I said, he is a living specimen of why we ought not to have reservations. It is for me shocking that Rajiv Gandhi Foundation funded his study, and it is part of curriculum in many Indian universities as well as leading universities of Europe and America. This despite the fact that there's not a single footnote or citation in his magnum opus or other hate tracts that have catapulted him to fame and launched a very, very lucrative global career for him. He indulges in such malicious defamation of Hindu society, culture, and millennia-old civilization without the slightest regard for facts. And this academic kitab, Rajiv Gandhi Foundation, ko bhi kaide se humko sue karna chahiye. Kya ye academia aap promote karte hain? आपने पढ़ी भी थी इसको देने से पहले कि बस उसका ओबीसी सर्टिफिकेट देख के और चर्च की बैकिंग देख के आपने उसको ये दे दी. और दूसरा, कभी भी एक शब्द इसके मुंह से इस्लाम के खिलाफ नहीं निकलता, और खुलेआम कहता है कि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी दो रिलीजन है. हिंदू तो ना धर्म है ना कुछ है, इट्स अ जेनोसाइडल कल्ट, फासिस्ट तो इज द माइल्डेस्ट वर्ड ही यूजेस फॉर अस. एंड it's clear that the church is using him to, they're very good at it, both Islamists and Christians, first cousins hain, they're very good at transferring guilt. To jo genocides unhone ki, jo atyachar duniya mein kiye, jo zahar kiye, jo destruction ki, jahan paon pade in dono ke wahan destruction hi hua, वो सारा का सारा गिल्ट हम पे ट्रांसफर करते हैं विदाउट एनी एविडेंस. ऑन द कॉन्ट्ररी, आर एविडेंस, आर हिस्ट्री एंड अ ट्रैक रिकॉर्ड इज नथिंग टू बी अशेम्ड ऑफ. इफ एनीथिंग, वी हैव एवरी रीजन टू बी प्राउड ऑफ. एंड देयरफॉर आई वुड सजेस्ट टू यू माय फ्रेंड, आई नो इन योर हार्ट यू एंड आई आर ऑन द सेम पेज, बट व्हेन डीलिंग विद हिम डोंट ट्राई टू आर्ग्यू लाइक ही इज अ रीजनेबल मैन. हम उसको अपनी किताबें दे देंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाली तो वो शायद समझ जाए. नहीं समझने वाला, पत्थर ही नहीं है, जहर भरी हुई है, इंजेक्शन इतने उसके लीथल लग चुके हैं. और ये भी कहना कि हाँ हमारे समाज में भी प्रॉब्लम्स हैं, हम उसको ठीक करते रहते हैं और करते रहेंगे, हमें इनको सर्टिफिकेट ना देना है और ना प्रूव करना है कि कोई थोड़ी सी भी इक्विवेलेंस है. हमारी जो समस्याएं हैं हम झेल लेंगे, तुम अपनी जबान संभाल के रखो, नहीं तो उस जबान का कुछ इंतज़ाम करना ही पड़ेगा. द अमेजिंग थिंग इज दैट अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़, यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़, इंडियन यूनिवर्सिटीज़, इंटेलेक्चुअल्स इतने उसको बढ़िया सर्टिफिकेशन देते हैं, बट इज स्लैंडरस राइटिंग हैज़ नो बेसिस इन रियालिटी एंड कैन नॉट बी सपोर्टेड बाय एनी इवन अ श्रेड ऑफ एविडेंस, either historical, textual, or sociological. Not a single allegation or defamatory statement that he makes against Hindus is backed by any evidence, contemporary or historical.
In fact, every defamatory statement he makes can be challenged by a plethora of solid, incontrovertible evidence that he's lying and demonizing those whose track record is one of enormous suffering. You know, we are a wounded civilization, very badly wounded civilization. Or kancha laiya jaise aake, and these are not my words, as you know whose words they are. Somebody much taller than me, Naipaul, used this phrase for India. Aur ye aake namak mirchi aur kya kya usme hamare wounds mein zakhmon mein aur bhi aisi mirchi dalte hain, namak dalte hain ki hum til milaye bhi kya samajh nahi aati. Aur mera to ye pakka vishwas hai ki is insaan se, aise insaanon se, aur ye akela nahi hai. ये पहला बड़ा कैच था बाय द वे, एंड आई विटनेस दैट होल स्टोरी एंड आई एम गोइंग टू शेयर सम ऑफ इट विद यू इफ आई हैव द टाइम. राजीव, डू आई हैव द टाइम और डू यू वांट मी? या, ही इज वन ऑफ द फर्स्ट बिग प्राइम कैचेस ऑफ द मिशनरी माफिया एंड हाउ दे यूज्ड हिम. आई विल ब्रिंग इट. आपने कुछ तो उदाहरण दे दिए कैसे हेट्स ओक्लाइज हनुमान वॉज अ साउथ इंडियन दलित और राम ने उसका इस्तेमाल किया और उसको लोली स्टेटस दिया. उसका कभी भी हनुमान का स्टेटस ऊंचा नहीं हुआ. अरे, राम मंदिर के बराबर या उससे भी शायद ज़्यादा हनुमान मंदिर है इस देश में और ज्ञान गुण सागर है और क्या क्या नहीं. जो हनुमान चालीसा ही पढ़ो और तो क्या, या इवन द ओरिजिनल वाल्मीकि रामायण, इट्स सो लविंगली डेल्ट विद दैट कैरेक्टर. और दलित जैसे शब्द, कि वो दलित था, साउथ इंडियन था, ये शब्द हमारे वोकैबुलरी में है ही नहीं. दलित शब्द भी ये क्रिश्चियन मिशनरी मिस्चिफ है. और जिन्होंने इन अच्छे भले लोगों को दलित बनाया, बैकवर्ड बनाया, बैकवर्ड कास्ट, ओबीसी, एमबीसी, ईबीसी, ऑल काइंड्स ऑफ बैकवर्ड्स, उनसे ये इश्क कर बैठे. और हमने जब कभी भी किसी को ऐसे अपशब्द कहे ही नहीं. और वेदांत में तो हर प्राणी सिर्फ इंसान नहीं, जहाँ चींटी से लेकर हाथी और छोटे से छोटे क्रीचर, इनैनिमेट ऑब्जेक्ट्स भी, हम तो पत्थरों तक की पूजा करते हैं. तो ऐसे कल्चर पे इस तरह की तोहमतें लगाना. दूसरा एक अनोखा, हिंदूज काओ को वर्शिप करते हैं क्योंकि इनको गोरा रंग पसंद है और हम दलित बहुजन बफलो को वो काला है, हम जैसा काला है. बताइए, काओ तो कितने रंगों में आती है, चितकबरी भी होती है, काली भी होती है, भूरी भी होती है, लाल भी होती है, बट नेवर माइंड. पर जैसे आप इसी में आपने कहा है कि धर्मराज तो बफलो की सवारी करके आते हैं, इसके लिए धर्मराज को आना ही चाहिए. काश मैं समन कर सकती हूँ. फिर रावण इज अ साउथ इंडियन नेशनलिस्ट. ये नहीं कि उसने सीता, माँ सीता का अपहरण किया इसलिए उससे युद्ध करना पड़ा और शरीफ शराफत से वो नहीं छोड़ रहा था माँ सीता को. उसके पास हनुमान एम्बेसडर बन के गए राम के. पर ये कि वो साउथ इंडियन नेशनलिस्ट, अरे आप बताइए, मतलब किस आधार पे, कौन इसको फीड करता है? वही जो पावर्स जो पैगंबर जी के कान में कुछ कुछ आके बोलती थी, या जीसस क्राइस्ट का जो जो उनको मिलती थी ऊपर से हिदायतें, ऐसा ही कोई होगा या पता नहीं कौन सी दुष्ट आत्माएं. सरस्वती के बारे में कहते हैं वाइट रोब्ड घोस्ट, हाँ, सफ़ेद कपड़ों में पहने वाली भूतनी, भूतनी. फिर कहते हैं वो इलिटरेट है और वो शिक्षा की देवी, वो किसको क्या पढ़ाएगी. ये सब लिखा हुआ है इन्होंने. मैं तो हिंदी में बोल रही हूँ क्योंकि जब मुझे गुस्सा आता है तो फिर हिंदी में ही आसानी से बात हो सकती है. नोट्स तो मेरे अंग्रेजी में हैं. फिर कहते हैं नो साइंस इन इंडिया, कभी हुई नहीं. अब तो नासा भी बेचारे हमारे वेदों को पढ़ रहे हैं, हमारे शास्त्रों को पढ़ रहे हैं टू अंडरस्टैंड द ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स. ये वो सब कटिंग एज साइंस इज डिपेंडिंग ऑन आर एंशियंट टेक्स्ट. और इसको आप कहेंगे 12 वॉल्यूम देंगे, झापड़ देने चाहिए. फिर आपने हरप्पा का तो बोल ही दिया, जब मुझे भी लगा कि गोलगप्पा क्यों नहीं, अयप्पा, ये वो साउथ इंडियन. फिर ये बोलते हैं भोजन और स्त्रियों को कभी पढ़ने की इजाज़त नहीं दी थी आपने अपनी किताब में,
धर्मपाल जी को कोट किया है, द ब्यूटिफुल ट्री. जिनने जिसने भी आप में से धर्मपाल जी की किताब नहीं पढ़ी, द ब्यूटिफुल ट्री, द स्टेट ऑफ एजुकेशन, माइंड यू एट द टर्न ऑफ ब्रिटिश रूल इन इंडिया, ये इतने करीब 1000 साल 800 साल इस्लामिक आक्रांताओं के बाद भी क्या स्टेट ऑफ एजुकेशन थी. वो फार अहेड ऑफ इंग्लैंड, फार अहेड ऑफ यूरोप, फार अहेड ऑफ एनी अदर कंट्री इन द वर्ल्ड. और हमारे स्कूल्स में मेजॉरिटी या गुरुकुलों में मेजॉरिटी सो कॉल्ड जिनको ये दलित कहते हैं, बहुजन कहते हैं, हमने कभी OBC किसी को नहीं कहा. हमने हर जाति का उतना ही सम्मान किया है जितना स्वयं की जाति का, ऐसा कभी नहीं हुआ. एंड मोस्ट जाति, हर जाति हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड होती थी, ये वर्टिकल प्लेसमेंट तो क्रिश्चियनिटी से आती है. और ये, हाँ, ये महानुभाव मेरे अभी याद आया, जो क्रिश्चियन थियोलॉजी की है चेन ऑफ बीइंग थियोरी, आई एम श्योर मेनी ऑफ यू नो ऑफ इट, विच इज़ गॉड इन हेवन, देन उसका अपॉइंटेड किंग ऑन अर्थ, देन ही अपॉइंट्स वेरियस फ्यूडल लॉर्ड्स एट्सेट्रा एट्सेट्रा, जाते जाते फिर वो स्लेव्स आ जाते हैं. सो देयर इज अ प्रॉपर चेन ऑफ बीइंग दैट इज वर्टिकल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सोसाइटी एंड द सोशल ऑर्डर, कॉस्मिक ऑर्डर. हमारे यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है. ईश्वर आपके अंदर नहीं विराजमान तो आपको कहीं नहीं मिलेगा. वो कोई ऊपर दाढ़ी वाला नहीं बैठा हुआ ईश्वर बन के या अल्लाह बन के या गॉड बन के. और ये साहब कहते हैं कि हिंदू सोसाइटी डेमोक्रेटिक नहीं है और क्रिश्चियनिटी ही केवल और इस्लाम ही केवल डेमोक्रेसी लाते हैं, क्योंकि उनका जो गॉड है बड़ा डेमोक्रेटिक है. और वो जो गॉड है बड़ा डेमोक्रेटिक है, उसने दुनिया कैसी, सृष्टि कैसी बनाई है, मैन को सबसे सुपीरियर बनाया है, बाकी सब उसकी इंजॉयमेंट के लिए है. तो इसलिए इनके हिसाब से मीट खाना, बीफ खाना नेशनल ड्यूटी होनी चाहिए, क्योंकि इनके गॉड ने सब एनिमल्स को मैनकाइंड के प्लेजर के लिए बनाया है, उसका भोग करने के लिए बनाया. ये कितनी डेमोक्रेटिक थ्योरी है. और हम जो चींटी को भी अन्न डालते हैं, कॉकरोच को भी मारने से डरते हैं कि जीव हत्या क्यों करें, हम तो बड़े पापी हो गए, फासिस्ट हो गए. तो इस तरह, और गीता के कर्मयोग का जो इसने अनोखा भद्दा चित्रण किया है, और गीता का कर्मयोग किसी शीप ब्रीडर के लिए या किसी तथाकथित जिनको ये दलित कहते हैं उसके लिए नहीं था, वो अर्जुन को बता रहे हैं. अर्जुन कौन था? कोई दलित नहीं था. और कर्मयोग की का सिद्धांत श्री कृष्ण अर्जुन को बताते के बना बता बताने के माध्यम से हम तक पहुंचा. तो वो उसको पसंद नहीं आया और कहता है कि उसका मतलब ये है कि जो दलित है, बहुजन है, वो काम करें, ये जो बाकी हैं मोटे ग्लटनस हिंदू अपकास्ट स्पेशली ब्राह्मण्स, ये खाएं. और इतने भद्दे चित्रण हैं ब्राह्मण पुरुषों के ही नहीं, ब्राह्मण स्त्रियों के इतने भद्दे चित्रण हैं दैट आई एम सरप्राइज नोबडी हैज बॉदर्ड टू टेक हिम टू कोर्ट. आई थिंक आई शुड इफ नोबडी एल्स डज. कुछ तो करना पड़ेगा इसका इलाज. दूसरा, क्योंकि मैं इसको थोड़ा बहुत जानती रही हूँ बहुत साल से, एज आई सेड फ्रॉम द टाइम ऑफ मंडल एजिटेशन और इवन बिफोर, ही लाइज इवन अबाउट हिज पर्सनल लाइफ. जैसे अगर आप ये पढ़ते हैं उसकी व्हाई आई एम नॉट अ हिंदू, तो बहुत रोमांटिक उसका डिस्क्रिप्शन है उसकी कम्युनिटी का, शीप ब्रीडर्स का, कितनी उनमें कलाएं हैं, कितना कुछ आता है, क्या क्या स्किल्स जाती हैं शीप ब्रीडिंग में, वूल शेयरिंग में. ऑफ कोर्स दैट्स ट्रू एंड आई रोट अबाउट ऑल दिस वे बैक एट द टाइम ऑफ मंडल एजिटेशन. और हमारी भी यही शिकायत है अपनी शिक्षा पद्धति से कि ये स्किल्स की कोई मान्यता नहीं रखी हमारी एजुकेशन सिस्टम ने. पर यह सोचता है ब्राह्मणों ने नहीं की, असली उसको डाउनग्रेड करने का काम तो मकौले पुत्रों ने किया जो नई शिक्षा नीति 1947 के बाद लाई गई. परंतु वो जो सारा, राजीव आई एम श्योर यू नो इट बेटर देन मी, दैट इंटायर डिस्क्रिप्शन इज दैट ऑफ अ हैप्पी कम्युनिटी गोइंग अबाउट इट्स बिजनेस एंड
using their skills in very productive ways. और एक और बात जो साफ दिखती है कि कभी किसी ब्राह्मण ने आके, किसी और ने आके उनको नहीं रोका कि ये तुम क्यों कर रहे हो, ये तो तुम गंदा काम कर रहे हो. देयर इज नो डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट. हिज चाइल्डहुड सीम्स हैप्पी इनफ. एंड इन एनी केस इवन बाय हिज डेफिनेशन, अ शीप ब्रीडिंग कम्युनिटी वुड कम नॉट इन दलित और ओबीसी और एमबीसी वैश्य में आएंगे, क्योंकि शीप ब्रीडिंग बहुत ही रिम्यूनरेटिव ऑक्यूपेशन होता है. पता है आपको कितने की एक भेड़ बिकती है? किसी के पास 100-150 भेड़े हैं, इट्स ह्यूज कैपिटल एंड इट रिक्वायर्स नो इन्वेस्टमेंट, बिकॉज शीप तो ऐसे ही ब्रीड करती हैं अपने आप ही. ऐसा तो कुछ नहीं करना पड़ता ना कि फैक्ट्री लगाई है उसमें रॉ मटेरियल लाओ. ये तो रॉ मटेरियल भी इनका अपना ब्रीडिंग करते, फिर वूल भी बेचते हैं. वूल इज ऑल्सो हाई प्राइस्ड आइटम. हाउ कैन दिस कम्युनिटी हैव बीन पुअर एंड दलित in pre-British India? He overlooks the fact that the downgrading of these occupations, the de-skilling of our people happened during colonial rule. Unhone kheti ko badhal kiya, kisan jinko hum utkrisht mante the, annadata, unko backward caste mein la khada kiya. Sunaron ko, loharon ko, sheep breeders ko, jitni hamari productive classes hain, भारत में किसी ने उनको बैकवर्ड नहीं कहा, पिछड़ा नहीं कहा, परंतु अंग्रेज़ों ने बैकवर्ड कास्ट, स्केड्यूल कास्ट और क्या क्या बना के डिप्रेस्ड क्लास. डिप्रेस किसने किया? कॉलोनियल रूल ने. परंतु कॉलोनियल रूल की तो गुणगाथा गाता है, थकता नहीं है. तो नो एंग्स्ट अगेंस्ट कॉलोनियल रूल, नो एंग्स्ट अगेंस्ट दोज हु डेवस्टेटेड अस इकोनॉमिकली, डिस्ट्रॉयड आवर नॉलेज परंपराज, but angst against those who are victims, one of the worst victims of foreign invasions and foreign rule have been the Brahmins. Aur Islam chahe ho, chahe Christianity ho, in sabko kyun khundak thi Brahmanon ke saath? Kyunki knowledge paramparaon ko tabah karna hai, to knowledge wielders ko, knowledge garnerers ko, jin jo parampara ko sanjoye rakhe hain, usko आप डिस्ट्रॉय कर दो. वो कन्वर्ट नहीं होने को तैयार थे इतनी आसानी से. तो इसलिए इस्लामियों ने सरतन से जुदा किया और अंग्रेज़ों ने उनको बदनाम इतना किया कि फिर वो संस्कृत छोड़ के लग गए अंग्रेज़ी सीखने एंड बिकेम शशि थरूर. सो द पॉइंट, मकौले पुत्र का प्राइम एग्जाम्पल तो वही है ना, कितनी बढ़िया अंग्रेज़ी भी बोलता है. ये जो ज्ञान परंपराएं जिन्होंने तबाह की, उनके खिलाफ उसको कोई गुस्सा नहीं है, बल्कि उनकी चाटुकारिता ऐसी करता है कि वो उसको किक भी करें तो बोलेगा थैंक यू वेरी मच. बट हम जिन्होंने इन सब ज्ञान परंपराओं को, ये नहीं, अच्छा ये देखिए, इनके समाज की, चाहे शीप ब्रीडर हैं, चाहे कोई भी नट कम्युनिटी के जो जिनको अंग्रेज़ों ने क्रिमिनल ट्राइब्स, डी नोटिफाइड ट्राइब कर दिया, छोटे बड़े जो भी ऑक्यूपेशनल ग्रुप्स थे, जितने भी तथाकथित आदिवासी जिनको ये कहने लगे, हमने कभी उनको आदिवासी नहीं कहा, स्केड्यूल ट्राइब, ये वो, सबके कल्चर भाषाएं बरकरार रही. ये किस लिए रही? क्योंकि हमारे समाज में कोई भी एक जाति का अपने आप को इतना बड़ा नहीं समझता कि दूसरों को कहे कि तुम अपनी भाषा बदलो, तुम अपना पहनावा बदलो, तुम अपने कपड़े बदलो, तुम खान पान बदलो, तुम पूजा पद्धति बदलो. इतनी डाइवर्सिटी अगर भारतवर्ष में हजारों साल तक रही, और ये जो कम्युनिटीज़ की बात करता है, ये आप रामायण महाभारत में भी इनके वर्णन पाएंगे. वो इसीलिए कि कभी किसी ने किसी और के ऊपर दादागिरी नहीं जमाई, ये नहीं कहा कि तुम हमारे अनुसार बनो, हमारी बात मानो और हमारी पद्धति अडॉप्ट करो. इसीलिए डाइवर्सिटी बनी रहे. और एक डेढ़ जनरेशन भी नहीं लगती है, ईसाई तो कोई बनता है या इस्लाम कबूलता है, तो ओवरनाइट यू आर एक्सपेक्टेड टू गिव अप. यू आर सपोज टू स्टार्ट हेटिंग योर पेरेंट्स, सर्टनली हैव नो रिलेशनशिप टू योर एंसेस्ट्रल ज्ञान परंपरा, उसको त्यागो, उस पर गाली गलौज करो जैसे ये कांचा इलैया देता है, और अंग्रेज़ों का बंदर बन के जीने का तुरंत इंतज़ाम कर लो.
You are expected to start hating everything that you were. They do it within no time, but he loves it. He loves the process of conversion and decimation of his own community's culture once the community converts to Christianity or Islam for that matter and adopts a foreign language, an altogether foreign language. Ek anokhi aur baat kehta hai ki hum jo tathakathit दलित बहुजन जो भाषा बोलते थे तेलुगु हमारे गांव में, मुझे कभी भी जो अपर कास्ट की भाषा समझ ही नहीं आती थी. इट मेड नो सेंस टू मी. अच्छा, अपने गांव में रहने वाले फेलो सिटीजन्स की इसको भाषा नहीं समझ आती थी, हालांकि वो तेलुगु बोलते थे. क्यों? क्योंकि थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क होता है वोकैबुलरी में, हर जाति में. परंतु इसकी अंग्रेज़ी इसको फटाफट अच्छी भी लगने लगी, समझ भी आने लगी, और अंग्रेज़ी को लिबरेशन का रूट भी ये मानने लगा. उससे इसको कोई परहेज नहीं है. इसको ये नहीं पता, मूर्ख मूठ बुद्धि को, कि अगर हमारे देश में या हर प्रांत में हर भाषा, तेलुगु इज स्पोकन डिफरेंटली, द वोकैबुलरी एंड वेज ऑफ वर्शिप में चेंज, योर गॉड्स एंड गॉडेसेस में बी डिफरेंट, बट इट नेवर इज दैट एनीबडी विल कास्ट स्पर्शंस ऑन योर चोजन डेटीज. शिकायत करता है हमारी पोचम्मा को ये नहीं पूछते, और बहुत इसको शिकायत है कि लक्ष्मी सरस्वती दुर्गा पैन इंडियन है. तो आपने क्या पोचम्मा की पूजा बचाए रखी क्रिश्चियन होने के बावजूद? क्या ईसाई धर्म के लोग इजाज़त देते हैं पोचम्मा? हजारों साल तक पोचम्मा की पूजा की पद्धति प्रथा चलती आई. किसी ब्राह्मण ने, किसी क्षत्रिय ने, वैश्य ने नहीं कहा कि पोचम्मा छोड़ो, आप हमारे अनुसार पूजा पद्धति करो. पर आज आप ईसाई बने हैं, कल से आप अपने मंदिर नहीं जा सकते, ये हाल है. और मैंने पब्लिश भी किया है एक केस स्टडी स्वराज्य मैगजीन में, कृपया देखिए, बिहार के नट गांव में. एंड राजीव, क्रिश्चियन मिशनरीज जो स्कूल चलाते हैं वहाँ बच्चे जो एडमिट करते हैं उनको साइन अप करना पड़ता है कि वो अपने मंदिर में नहीं जाएंगे, अपने किसी रिश्तेदार की शादी में नहीं जाएंगे, क्योंकि वो हिंदू रीतियों से होगी या उस समाज की पारंपरिक रीतियों से होगी, किसी फंक्शन में शामिल नहीं होंगे. और जो बच्चे गलती से मान लो चले गए किसी अपने रिश्तेदार की शादी में या किसी फंक्शन में जहाँ पूजा हो रही है उनकी परंपरा तरीके से, पीटते हैं, उनकी हड्डियां तक तोड़ते हैं ये मिशनरीज. आई हैव इट ऑल ऑन टेप. एंड दे थ्रो देम आउट ऑफ स्कूल. और स्कूल क्योंकि गांव में कोई अच्छा नहीं है तो लोग मिन्नतें करके कन्वर्जन नहीं कर पाए. एक महिला उस गांव में केवल नट कम्युनिटी की कन्वर्ट हुई, बट दे वर ऑल्सो अनहैप्पी एट द फैक्ट, एट द प्रेशर द मिशनरीज एक्चुअली पुट ऑन पीपल टू नॉट जस्ट स्टॉप the practices of their ancestors, the languages of their ancestors, but also start hating them. तो ये पसंद है इसको, ये बड़ा democratic है, परंतु हिंदुओं ने क्योंकि सबको छोड़ रखा था खुला, ये पसंद नहीं है. अब इनको थोड़ा सा मैं बताऊँ, 1980s में पहली बार मैं कांचा इलैया से मिली. मैं हैदराबाद यूनिवर्सिटी में लेक्चर के लिए गई थी, और उस समय हैदराबाद में यूनिवर्सिटी में भी, और शायद आज भी होगा, माओइस्ट इंटेलेक्चुअल्स का बहुत बोलबाला था. एंड दे वर एक्टिंग एज अ फ्रंट, जिनको विवेक अग्निहोत्री अर्बन नक्सल्स कहता है. तो PUDR, OPDR, इस तरह की डेमोक्रेटिक राइट, सिविल लिबर्टीज ऑर्गेनाइजेशन, सब ये मार्च चलाते थे, भी उसी का हिस्सा था. उस वक्त हमें समझ नहीं आया, बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज दैट ऑल माओइस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, ऑल इंसर्जेंसी ग्रुप्स हैव बीन चर्च बेस्ड, चर्च फंडेड, चर्च बैक, चर्च प्रॉप्ड अप. ये हमारी सरकार ने हमें कभी जानने नहीं दिया. ये बताया गया कि ये तो सोशल राइट्स की मूवमेंट है, गरीब लैंडलेस पुअर की है. सो आई मेट हिम देयर, बिकॉज उस समय मानुषी के डेमोक्रेटिक राइट्स, विमेंस राइट्स क्रेडेंशियल्स बहुत स्ट्रांग थे, और लेफ्टिस्ट में भी बहुत बोलबाला था. तो मानुषी बहुत हीरो थी, तो मुझे बहुत प्यार से इन सब लोगों ने होस्ट किया. उस समय, एंड दिस इज रियली इम्पॉर्टेंट राजीव, दिस एंटी ब्राह्मणिज्म पार्ट, आई एम विटनेस टू इट,
One of the most outstanding human rights activists was a man called Dr. Balagopal. He had a PhD in mathematics. First he taught in one of the universities, Andhra Pradesh. और उसके बाद उसने इतना ब्राइट, वन ऑफ द मोस्ट ब्रिलियंट, इफ यू रीड हिज आर्टिकल्स इन EPW, यू मे और मे नॉट अग्री विद हिज डिफेंस ऑफ माओइस्ट, बट यू कैन नॉट डिनाई दैट ही वाज ब्रिलियंट एंड हैड द प्रिसिशन ऑफ अ मैथमेटिकल ब्रेन एंड अ मैन ऑफ ग्रेट इंटेग्रिटी. एंड आई न्यू हिम वेल, वी वर इवन फ्रेंड्स एंड आई हैड लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर हिम. ये व्यक्ति जेल भी जाता है और पूरा समय, उसकी अगर आप बायोग्राफी पढ़ें, पूरा समय लाइफ उसने पूरी डिवोट कर दी. बड़ी लेट शादी भी की एंड देन ही इवन गेव अप हिज टीचिंग जॉब बिकॉज इट वाज कमिंग इन द वे एंड टुक ऑन, ही स्टडीड लॉ, बिकेम अ फुल टाइम प्रैक्टिसिंग लॉयर, नॉट टू अर्न मनी, ही नेवर डिड एनी कमर्शियल वर्क बट सिविल लिबर्टीज वर्क एंड ही मैरिड अ वेरी चार्मिंग, वेरी नाइस जर्नलिस्ट. तो उसने, क्योंकि डॉक्टर बालागोपाल वॉज एन अ मैन ऑफ इंटेग्रिटी, ही स्टार्टेड गेटिंग वेरी अनईजी विद द वायलेंट एंड द वेरी अनएथिकल वेज ऑफ माओइस, नोटेबली द पीपल्स वॉर ग्रुप विद हुम ही वॉज एसोसिएटेड, एंड PUDR हैज ऑलवेज बीन अ फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन. बिलीव यू मी, व्हेन दैट मैन हु रोट सम ऑफ द बेस्ट पीसेस इन डिफेंस of these Maoists as human rights activists, once he said their ways are very unethical, they all hounded him. And they hounded him because PUDR, etc., all these actually are, as are Maoists, backed by the church. And Kancha Ellayya led that brigade hounding a man like Balagopal, who was one of the founding figures of the PUDR. He had to leave, quit, and then he worked as a lone figure. But that didn't stop. When in 1890s, at the time of mid-90s, again I went, ye caste ko leke, as I said, Kancha Ellayya was their first catch, and jo Seattle mein aaj ho raha hai, uski trial run to Hindustan mein SCST Act ke saath hui 1989 mein. और आंध्रा से बहुत बड़ी मूवमेंट चली थी SCST एक्ट, बिकॉज देयर द चर्च एंड द माओस वर वेरी स्ट्रांग. और SCST एक्ट को लाने का मकसद ही ये था कि हिंदू कम्युनिटी के साथ रिश्ता टूट जाए SCST का, क्योंकि बहुत ड्रकोनियन है. इट्स लाइक द एंटी रेप लॉ, इफ यू मेरली अक्यूज समबडी ऑफ अ कास्ट स्लर, द पर्सन इज सेंट टू जेल, नो बेल, एंड यू हैव टू प्रूव योर इनोसेंस विच यू डोंट हैव टू for murder. At that time I heard stories from some of the better among the so-called upper caste activists that men like Kancha Ellayya, those who use this Dalit Bahujan label for themselves, had started making the life of young women, mostly upper caste women, miserable because they wanted sexual access and some also wanted them to marry. और अगर किसी महिला ने, यंग वुमन हु रिफ्यूज्ड मैरिज और हु रिफ्यूज्ड टू बी सेक्सुअली अवेलेबल एट देयर विल, देन दे वुड गेट देम बुक्ड अंडर द एस, नॉट देम बट देयर फैमिलीज, भाई को, पिता को, कि हमें कास्ट स्लर किया. लॉट ऑफ लाइव्स वर रुइंड, लॉट ऑफ ब्राह्मण लाइव्स वर रुइंड एट दैट टाइम, बट नोबडी अटर्ड अ वर्ड. And I've been talking against this act ever since then because I heard the first murmurs of its misuse coming from Andhra and coming from precisely groups like the ones that Kancha Ellayya has been part of. So it's very clear that Kancha Ellayya has been used as the advance guard. SCST Act, they got away with it. तो अभी जितना बड़ा मिसयूज हो रहा है, इनफैक्ट द सुप्रीम कोर्ट हैड टोल्ड द मोदी गवर्नमेंट, इसका इतना मिसयूज हो रहा है, दिस इज लीगल टेररिज्म, प्लीज फिक्स इट. दे सेंट इट टू द गवर्नमेंट. सैडली इनफ, मोदी गवर्नमेंट इंस्टेड ऑफ फिक्सिंग दैट SCST एक्ट, मेड इट मोर ड्रकोनियन, बिकॉज द गवर्नमेंट हैज टू प्रूव कि ये दलित बहुजन के साथ ही हैं. तो फाइनली I'll conclude with, there's a lot more about him that I have, but I will conclude by saying that
He has, on behalf of the church, openly declared that he wants a Hindu-free India, which means Hindus should vanish, either convert. ये वही एजेंडा है जो इस्लाम का भी है. गजवा हिंद मिशन जो है वो यही कहती है कि आप कन्वर्ट हो या डेसिमेट कर देंगे आपको. दैट्स एग्जैक्टली वॉट ही इज सेइंग. ही वॉन्ट्स एंड ही वॉन्ट्स अ सिविल वॉर. ही थिंक्स इट्स नेसेसरी. इट्स द मोस्ट प्रोग्रेसिव थिंग टू वॉन्ट. द पोप हैड ऑल्सो इंटरेस्टिंगली ऑन द सॉइल ऑफ इंडिया इन 1999 पोप जॉन पॉल टू हैड ऑल्सो सेड 21st सेंचुरी इज गोइंग टू बी the century of harvesting Hindu souls, or Joshua Project, planting of churches, badi badi inglorious, bahut bhayankar kahani hai. Ab mera sirf itna kehna hai ki wo khule aam elan kar rahe hain hamari unhe genocide karni hai. Wo khule aam elan kar rahe hain ki aap convert nahi hote to aap fascist hain, aur humko jo cancel culture ki baat karte hain, yahan sirf cancel culture nahi ki aapko chup karayenge, they reserve the right to kill you. Marxism, Maoism, यही तो बोलती है क्लास एनिमी. तो हम क्लास एनिमी हैं. तो अगर हमें खुद को बचाना है, देयर इज नो पॉइंट बीइंग गुडी गुडी. यू नो, प्लीज लिसन, वी आर रीजनेबल पीपल. आप ये सुन लो, शायद आपको फैक्ट्स पता चल जाए. ये नहीं है, दिस इज डिक्लेरेशन ऑफ वॉर. द वॉर इज ऑन गोइंग नाउ, इट्स इंटेंसिफाइंग. इट इज फॉर अस टू डिसाइड हाउ डू वी वॉन्ट टू रिस्पॉन्ड टू इट. In my mind, today it's clear, from a goody-goody Gandhi-infested person, I've also outgrown that madness. And today, I have no hesitation in saying, ki agar humne khud ko bachana hai, physically, culturally, or civilizationally, we have to have a Christianity-free and Islam-free India. That's it. Thank you.